So girls, we are going to continue the same topic. We went to a rocky beach and saw the spread of majestic ocean and the rocks alongside, carved, sculpted and shaped by the water. Water is so gentle, rock so hard, yet as the water flows over it every day, for years the rock gives in. It takes the shape that the waters command. Our problems are so colossal. We are so small. Yet if we persist, we can. सो क्लोजल एक्सट्रीमली लार्ज। यहाँ पर राइटर ने कहा है कि वाटर बीच की एग्जांपल देते हुए कहा है कि अगर आप बीच पे देखेंगे तो वो बीच जो है वो रॉक से, हार्ड से, पत्थरों से बने हुए होते हैं। इसके बावजूद भी वो राइटर कह रहा है कि वहाँ पर जो है उन रॉक्स के बीच पे भी आप देखेंगे कि छोटे छोटे जो वो उस तरह से पानी का शेप बन जाता है जिस तरह से वो पानी चाहता है। इसी तरह से नेक्स्ट है, वहाँ पे एग्जांपल दिया उसने पैराग्राफ में कि क्रैक, जो दीवारों में क्रैक आ जाती है, उन क्रैक्स में से भी घास निकल के आ जाते हैं, छोटे छोटे ग्रासेस निकल के आ जाते हैं। उसने एक और एग्जांपल दिया है यहाँ पर। इसी तरह से नेक्स्ट एग्जांपल दिया है कि आप अगर हम देखते हैं पत्थरों पर, उन पेड़ों के अंदर से भी जो लकड़ी, पुरानी लकड़ी है, उनमें से भी वो भले से सूखी हुई दिखती है लेकिन उनमें से भी कभी कभी हमको प्लांट्स निकलते हुए दिखाई देते हैं। तो ये जो है ये एक राइटर ये हमको एग्जांपल दे रहा है, बता रहा है कि कितने भी हमारे प्रॉब्लम्स क्यों ना ऊपर से रॉक की तरह हार्ड दिख रहे हों, लेकिन वहाँ पर देर इज़ ऑलवेज, उसने कहा है जिस तरह से देर इज़ ऑलवेज अ क्रैक, वहाँ पे कुछ ना कुछ क्रैक होता है जो उस स्मॉल क्रैक से हमारे प्रॉब्लम्स का सॉल्यूशन बाहर आ सकता है। हाउएवर इम्पॉसिबल थिंग मे लुक, देर इज़ ऑलवेज एन ओपनिंग। यहाँ पे राइटर ने कहा कितना भी इम्पॉसिबल हमारा प्रॉब्लम क्यों ना दिख रहा हो, नामुमकिन हमारी तकलीफ़ क्यों ना हो, लेकिन हमेशा कहीं ना कहीं एक ओपनिंग होता है, यानी एक रास्ता होता है जहाँ से हम अपने प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं।